रिलैक्स सर रिलैक्स ढिला रिलैक्स केमती आसिक पहुंचले आम पाखे सर लद्दाख थिला बेले सर्च करथि Okay. लद्दाख रे फिजियोथेरापी के पर्यंत सक्सेसफुल हेनी आज्ञा एठी आसला पर फरक बहुत अछि सर कारण एमिति करि परने एमिति करि परछि बोले कायरोप्रैक्टर आज आम सहित गिरधारी सार अच्छा जे कि जाजपुर अपर बैक और नेक पेन अच्छी सर आपंकर केमती पेन स्टार्ट है बेसी कंप्यूटर आगे बसवा ट्रावलिंग आगु को नई काम करवा सर मोबाइल बेसी यूज करवा डबल तकिया यूज करा भितर कौन करते आप दिन भर सब आप डिफेन्स मैंने आप हेवी जिन नहीं जाते सब तो एक्चुअली ये कौन पे हुए ना हेवी जिन उठाऊन से हुए ना आप किसी इंजुरी होती हुए तो आप सेमती किसी मन नहीं कहते जनरली मो पास जो डिफेन्स पेसेंट मैंने आसती से कहते कि बहुत जैकेट गुरा बहुत हेवी थाए आउ कि माने जदि को ऊपर को जावाक थाए बहुत सारा वेट नहीं जावाक पड़े तो से बेले बेले कौन आम सब रेडी न था बॉडी आदि आप कोल्ड एरिया रे थे भी कोल्ड एरिया लद्दाख अच्छे बहुत कोल्ड एरिया कौन ना मसल गुरा सब टाइट होती थाए हठात जब किसी जिन नहीं गले बॉडी से रेडी होता है जमी आम जो जिम जाऊ जमी जिम आग कहते आग वार्म अप करो तापर जिम कर यहाँ तो नॉर्मल एरिया भी होकर इंजुरी हो कोल्ड एरिया रोचे मैंने डेफिनेटली टिके नॉर्मल स्ट्रेचिंग फेचिंग करके सर जब स्टार्ट करेंगे जिन मत नौ किसी कर इंजुरी चांस अधिक हाँ पिटी कर से कारण से आप मसल वार्म अप हो रहा दरकार हेल्ले ही सर किसी ये करेंगे तो ये सार आम एडजस्टमेंट करवा नेक रू एडजस्ट नेक प्रॉब्लम अच्छी कि होल बॉडी एडजस्टमेंट करवा बिकज आम बहुत सारा पेसेंट मैंने आम बहुत सारा यूट्यूब जो मैंने देखुं पेसेंट मैंने हूँ कि आसापी चाहते कि जानापी चाहते कायरोप्रैक्टिक कौन से कहते कि सार तो नेक पेन थी होल बॉडी कहीं एडजस्टमेंट कराऊँ जनकर हाथ पेन अच्छी होल बॉडी कहीं एडजस्टमेंट कर मुझे जनवाई चाहूँगी कि आम स्पाइनटा गोटे गोटे स्पाइन ही गोटे आमर नेक हो कि बैक हो कि मिड बैक हो सबूर हूँ जब आम होल बॉडी एडजस्टमेंट करदेवा पूरा बॉडी अलाइनमेंट ठीक है अलाइनमेंट ठीक है पूरा रिलैक्स लगे आम होल बॉडी एडजस्टमेंट ऊपर फोकस करूँ और पेनटा जिते जल्दी रिलीफ हम से केमती रिलीफ हम जो होल बॉडी आम एडजस्टमेंट करवा ए सार आम नेक रू स्टार्ट करवा होल बॉडी एडजस्टमेंट करवा सर बॉडी पूरा रिलैक्स रखु पूरा ढिला रखु सर लंबा निश्वास ने पाटी पड़ी छाड़ती सर एति आसूची नेक आ पूरा साइड को जाऊनी तो ये बैरियर फिल हो बैरियर को ये करवा रिलीज करवा केमती ना कायरोप्रैक्टिक द्वारा ढिला रखु रिलैक्स बहुत ही सर स्टीफ अच्छे आप स्ट्रेस भी नौ स्ट्रेस टी रोज स्ट्रेस भी सर मसल टी स्टीफ हो जाए बॉडी पूरा रिलैक्स रखु पूरा ढिला सर लंबा निश्वास ये जगह बैरियर फिल होती तो आम सर्ट आउट करवा प्रॉपर पोजीशन को धरिकी करा पड़े एमती नहीं खाली एडजस्टमेंट करदे नेक पेन ठीक है रिलैक्स सर नेक टा मूवमेंट करके देखो टिके रिलैक्स लगे डेकटा रिलैक्स लगे ओके ढिला रखु पूरा ढिला रखु हाथ दियो सर मो आड़ को बुली जाता नहीं शोई था सर कड़ माड़ी शोई जाता मो आड़ बुली जाता पाख पड़ा आस ढिला रख गोड़ सीधा कर बॉडी पूरा रिलैक्स रखु सर पूरा रिलैक्स लंबा निश्वास नियंतु रिलैक्स सेपड़ बोल जाओ बॉडी रिलैक्स है पूरा ढीला रिलैक्स सर सीधा सो जाओ ऊपर को नहीं पूरा ढीला रिलैक्स रखु टिके इम्बालांस अच्छे सर ये गोड़टा सॉक्स पिंधुन भलसे जना पड़ूनी पूरा ढीला रखु सर पूरा ढीला सर पेट माड़ी शो जाते हाथ दे सर इपटे हाथ दिखाते मुंड तलू कले
बस सर तो सर एक्चुअली C5 C6 कंप्रेशन अच्छी जोटा कि 9 mm ही जोटा कि 10 to 11 रहा था 9 mm ही तो आमर फोकस होता है केमती 9 mm रू 10 to 11 को पुणी रिवर्स करने ठीक है तो से आम जो सब ट्रिटमेंट कर एडजस्टमेंट करुचे ढीला रखुन सर बॉडी पूरा रिलैक्स रखुन ढीला पूरा जंप ही जाए सर अपन को बॉडी ढीला रखुन सर बॉडी रिलैक्स सर सोई जाओ सर ठीक है हमें वाइस ट्रैप कले कम ना होल स्पाइन एडजस्टमेंट हम ढीला रखुन सर এটা एक्चुअली एमती ना कि जमती टाणीदेले ही खाली कायरोप्रैक्टिक रे आपन होल स्पाइन एडजस्टमेंट बेले बेले एटा होची क्रैक हो जाए फ्रैक्चर भी होवार चांसेस थाए तो से प्रॉपर्ली माने हिस्ट्री पास्ट हिस्ट्री MRI रिपोर्ट ऑस्टियोपोरोटिक बोन अच्छी ना नहीं सब देखला पर हम केते इंटेंसिटी दबा अकॉर्डिंग टू हमर कायरोप्रैक्टिक गाइडलाइन से हिसाब रे कले हमर जो टारगेट हमर जो थिबो सर्वाइकल हो कि थोरासिक हो कि लंबार सही पोजीशन जे हमर एडजस्टमेंट हबो सर बॉडी रिलैक्स करंतु पूरा ढीला रिलैक्स रिलैक्स सर बस जाते सर आप सर आप क्लिनिक विषय केमती जानले आ केमती आसिक पहुँचले आम पाखे सर एक्चुअली गूगल सर्च करी भुवनेश्वर को जगह लद्दाख में थी भी सर्च करी ओके तापर मुझे नंबर पाइली तार छुट्टी आसी रिसेंट दुर्गा पूजा टाइम आसी 9 तारिख में आपन नंबर के फोन कर कांटेक्ट कर आपन ट्रेनिंग जाइए सर काली ठारू मैंने बहुत फरक पड़े रिलैक्स मुझे दिल्ली फिली लद्दाख में भी फिजियोथेरापी पर्यटन सक्सेसफुल है ये आसला फरक बहुत अच्छी सर कारण एमती कर बुले सब किसी कर सर जो मैंने आम वीडियो देखुं आम क्लिनिक को रेकमेंड करेंगे ना नहीं बहुत लोग जानी पाना कायरोप्रैक्टिक गोटे अच्छी कि बिना मेडिसिन बिना सर्जरी ठीक है सर निश्चित निश्चित सर मुझे कहबी आप क्लिनिक गूगल सर्च कर नंबर नहीं ये क्लिनिक आसतु निश्चित आप भल ही पारे मुझे बेक कहींपारूनी एमती आज डेट्रे मैंने घर गला समस्त देखते एमती केमी कर बहुत बहुत धन्यवाद सर थैंक यू सर